गाइज आप देख रहे थे काफी सारी शार्प ब्लेड को आप देख रहे थे बाहर निकाला जा रहा है। इन ब्लेड को एक मिक्सर ग्राइंडर में पीसने वाले, फिर देखेंगे क्या ये मिक्सर ग्राइंडर में पीस पाएंगी या नहीं पीस पाएंगी। तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा। गाइज आप देख रहे थे ये पूरी 200 ब्लेड्स को बाहर निकाल लिया गया। अब चलिए इनको मिक्सर ग्राइंडर में डालते हैं और मिक्सर ग्राइंडर को ऑन करते हैं, फिर देखते हैं क्या व्यू देखने को मिलता है। गाइज इस वीडियो को किया एक्सपेरिमेंट किंग यूट्यूब चैनल वालों, तो वीडियो को सारा क्रेडिट व्यू जाता है। अब आप देख रहे हैं इसको मिक्सर ग्राइंडर में डालकर मिक्सर ग्राइंडर को ऑन करने वाले हैं। चलो सब्सक्राइब करो पहले, हाँ जल्दी करो, मुझे पता है कि आप लोग नहीं करते, वीडियो देखते हो लेकिन सब्सक्राइब नहीं करते। लाल कलर का बटन नहीं से दबाओ, जल्दी दबाओ। गाइज आप देख रहे थे जब मिक्सर ग्राइंडर में इसको पीसा गया तो आप देख रहे थे इनकी कुछ ये हालत हुई, ये कुछ इस तरीके से टूट गई, बिल्कुल तो नहीं पीस पाई लेकिन कुछ भागों में, बहुत सारे भागों में बट गई।